हिचकी आने पर आप 1 ग्लास गुनगुने पानी में पुदीने के कुछ पत्ते, 1 नींबू का रस और 1 चुटकी नमक मिलाएं। इसे पीने से हिचकी रुक सकती है। हिचकी रोकने के लिए आप 1/4 चम्मच हींग पाउडर को आधा चम्मच मक्खन के साथ मिलाकर भी खा सकते हैं। इसे खाने से हिचकी रुक जाएगी। हिचकी रोकने में इलायची का पानी भी फायदेमंद होता है। 1 ग्लास पानी में 2 इलायची उबालें और फिर इसे पी लें। शहद भी हिचकी से राहत दिला सकता है। इसके लिए आप हिचकी आने पर 1 चम्मच शहद का सेवन करें। हिचकी में आप अदरक के छोटे टुकड़े को लेकर धीरे धीरे चबाएं। ऐसा करने से भी हिचकी रुक सकती है।